भाई जन्म मरण का रोग लग्या है या तृष्णा बडरी खांसी। जन्म मरण का रोग लग्या है या तृष्णा बडरी खांसी। आवागवन की डोर गले में या पड़ी काल की फांसी। जग सारा रोग रे जिन सतगुरु वैद न जाण्या। जग सारा रोग रे। जन्म मृत्यु का रोग लग्या या इच्छा बढ़ रही खांसी तृष्णा। नो जोड़ दूं, कोठी बना लूं, कार बना दूं, नो कर लूं, और 1 मिनट में मृत्यु हो जा। तोड़ दिया किला की तो गद्दा बना पाओ उसको, ठीक है, बराबर में खड़ा पाओगा। जो का या तृष्णा बढ़ रही खांसी, जैसे किसी का खांसी हो जा, मिनट मिनट में खांसी उठा करे, तो वो कहते ऐसे इच्छा रूपी खांसी थारा रोज उठे जा, पल पल में नो कर दूं, नो कर दूं, ऐसे कर दूं, वो बना लूंगा, इब का नो कर लूंगा, कुछ कर्जा ले लूंगा, है, और जो काम करने का है वो कराया नहीं जाता है। फिर क्या बताते हैं कि जन्म मरण का रोग लग गया या तृष्णा बढ़ रही खांसी, और आवागमन आने और जाने की। जन्म हुआ फिर मर गया, जन्म हुआ फिर चला, ये आवागमन की डोर गले में या पड़ी काल की फांसी। इस काल ने फांसी गाल रखी आपके, मर गया चल फिर जन्म ले, फिर ऊपर जा, फिर आ, यानी कोई गधा बन, कुत्ता बन, पुनः तो स्वर्ग में जा, फिर नीचे आ जा।